अभी जब कंप्लीट हो जाएगा तब देखना। और यहाँ पेड़ पौधे लगाएंगे, देखना। हाँ हाँ, ये बैठने के लिए है, इंडोर वगैरह खेलने के लिए है। कहाँ ये स्विमिंग पूल बनाए हैं क्या ये? नहीं नहीं, ये पानी वगैरह रहेगा यहाँ। ये तो ये नैरो गेज की जो है ना, हाँ। ट्रेन खड़ी हुई है जो पहले चलती थी, वो पानी की टंकी है। ये सब पुराने ज़माने का है। वो सतपुड़ा एक्सप्रेस खड़ी हुई है। और ये यहाँ ना वो है, अंदर गैलरी है, उसमें भी बहुत कुछ है।